Hello students, how are you? Very warm good morning students. We have started this chapter 19 before yesterday. Water is a natural resource. We have completed this some portion of this chapter. Now today our concept is water cycle. Water cycle, its name tells about it. Water cycle in nature, water from lakes, rivers, or oceans and the other water bodies evaporate continuously. जो water है natural way से lake से या इन चीजों से river से लगातार क्या होता रहता है, water evaporate होता रहता है, भाप से भाप की तरह बनकर evaporate होता है. After evaporation, water condenses and falls as rain, snow, etc. Evaporation के बाद क्या होता है, देखिए water condensate होता है और क्या करता है, rain के रूप में या snow के रूप में गिरता है. Then the process of the evaporation and the condensation is cycle. देखिए process evaporate होती है, भाप से ऊपर कहाँ जाता है, clouds बनते हैं, clouds में जमा होकर क्या बनता है, जब ये heavier हो जाते हैं clouds, then क्या बनती है, rain. Okay, we already read it yesterday. The movement of the water from the earth to the atmosphere and back to the earth is known as a water cycle. We can say the movement of the water. Water की जो movement है, earth से लेकर atmosphere पर जाता है, earth से atmosphere पर जाता है, फिर then come back to the earth. फिर कहाँ से, atmosphere से कहाँ वापस आता है, earth पर आता है. This is known as water cycle. Then the water cycle is important for the maintenance of life and the ecosystem on the earth. जो water cycle है ये किस लिए महत्वपूर्ण है, हमारे life के maintenance के लिए और ecosystem जो कि earth पर है उसके लिए बहुत जरूरी है. Water vapors rises from the water bodies into the air owing to the heat and the forms of the clouds. जो water vapors है कहाँ से पैदा होते हैं, जो भी water bodies होती हैं वो हवा में जो होती हैं, हवा में जो पानी की बूंदें होती हैं, that owing to the heat or the forms of the clouds, चाहे वो heat से होने के कारण या forms of the clouds के clouds में होती हैं, the clouds fell down as the rains and the fill up the water bodies. जो क्लाउड्स हैं वो कब बरसते हैं, मींस रेन कब आती है, जब ये वाटर बॉडीज भर ये जो है क्लाउड्स भर जाते हैं तो रेन होती है. रेन से क्या होता है, जो वाटर बॉडीज कौन कौन सी हैं, दीज आर लाइक रिवर्स, लेक्स एंड द ओशंस आर, दीज आर द वाटर बॉडीज, ये दोबारा से फिर क्या हो जाती है, फिल हो जाती है. फर्स्टली इन्हीं से क्या होता है, इवेपोरेट होता है, इन चीजों से जो वाटर बॉडीज हैं वहां से इवेपोरेट होता है. इवेपोरेट भाप बनकर कहाँ जाता है, हमारे एटमोसफेयर में. एटमोसफेयर में कहाँ जाता है, क्लाउड्स के रूप में बनता है. जब ये क्लाउड्स हैवियर हो जाते हैं तो फिर वो क्या करते हैं, रेन के रूप में या स्नो के रूप में दोबारा से अर्थ पर गिरते हैं. दिस इज कॉल्ड वॉटर सर्कल. ओके, क्लियर इट? यस. नाउ नेक्स्ट कॉन्सेप्ट ऑफ द इज द प्रॉपर्टीज ऑफ द वॉटर. वॉटर के गुण, पानी के गुण क्या गुण है, ठीक है. वी विल learn about the properties of the water like question answering like this way. Okay, these answers are the properties of the water. Okay, clear? Listen, firstly we will see here what we just learn is the water can change from one form to another form. हमने अभी अभी पढ़ा है कि जैसे water जो है उसकी form जो है change होती रहती है, एक form से दूसरी form में बनता है. Like देखिए अभी lakes वगैरह थी, ये water body से यहाँ से evaporate होके दूसरी form में कैसे clouds में include हो गया, फिर rain के रूप में आ गया. Then these are the changing from one form to another. Now there are three states of the water, solid, liquid and the vapors or the gases. ठीक है, यहाँ पर तीन states होती हैं water की, solids, liquid और the vapors. Now हमारे let's describe water by answering a few simple questions. ये जो answering है हम इनके द्वारा पता करते हैं कि what are the properties of the water. ये जो answer है ये क्या है, water की property. Okay, then question one here.
व्हाट इज द कलर ऑफ वॉटर, पानी का कलर क्या है? वॉटर इज द कलरलेस एंड द ट्रांसपेरेंट, जो पानी है वो कलरलेस होता है, कोई भी रंग नहीं होता और वो क्या होता है, पारदर्शी होता है, ट्रांसपेरेंट होता है. डज वॉटर हैव एनी टेस्ट, और क्या पानी का कोई टेस्ट होता है या सुगंध या स्मेल होती है? नो, वेयर वॉटर इज टेस्टलेस एंड ऑडलेस, जो पानी है वो उसका कोई स्वाद नहीं होता और कोई भी उसकी सुगंध नहीं होती. देन वॉटर आर द स्टेट्स ऑफ, वट आर द स्टेट्स ऑफ वॉटर, वॉटर के कितनी स्टेट्स हैं? वी ऑलरेडी लर्न अबाउट इट, देर आर 3 स्टेट्स, सॉलिड्स, लिक्विड्स एंड द वेपर्स. नाउ हियर नेक्स्ट क्वेश्चन इज रिलेटेड टू द प्रॉपर्टीज ऑफ द वॉटर. वाई आर वी अनएबल टू सी द शुगर दैट वी एडेड टू अवर लेमनेड, हमें हम उस शुगर को देखने में क्यों सक्षम नहीं होते कि जो कि नींबू पानी में ऐड करते हैं, हम उसमें शुगर क्यों नहीं देख पाते घुलने के बाद? बिकॉज दिस इज ऑल्सो अनदर प्रॉपर्टी ऑफ वॉटर. वॉटर इज ए सॉल्वेंट, वॉटर ऐसा सॉल्वेंट होता, एक सॉल्वेंट है जिसमें, सॉल्वेंट आपको मैंने बताया था ऑलरेडी, जिसमें कोई चीज घुल जाए. मैनी सब्सटेंसेस डिजॉल्व इन वॉटर, बहुत सारे जो सब्सटेंसेस हैं वो घुल जाते हैं पानी के अंदर. ठीक है, सॉल्वेंट वो होता है जिसके अंदर कोई भी चीज घुल जाती है, दैट लिक्विड इज सॉल्वेंट. देन नाउ व्हाट वी जस्ट आंसर्ड आर द प्रॉपर्टीज ऑफ द वॉटर. दीज ऑल फोर प्रॉपर्टीज ऑफ द वॉटर. ओके, नाउ अवर नेक्स्ट एंड वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट इज वॉटर प्योरिफिकेशन, पानी की शुद्धता. ऑल वॉटर इज नॉट सेफ फॉर ड्रिंकिंग, सभी जो पानी है वो पीने योग्य नहीं होते. वॉटर स्टोर इन द अनहाइजीनिक कंडीशन इज अनसेफ फॉर ड्रिंकिंग एंड मे बिकम अ पोटेंशियल थ्रेट टू अवर हेल्थ. जो पानी है वो वी स्टोर इन अनहाइजीनिक कंडीशन, हम कई बार पानी को ड्रिंक, जो पीने के लिए पानी होता है, अनसेफ होता है. वो क्यों अनसेफ होता है? क्योंकि वो अनहाइजीनिक होता है. ठीक है, जिससे कि हमारी हेल्थ पर असर पड़ता है. ऑल द एट ऑल टाइम्स वी शुड ड्रिंक ओनली क्लीन वाटर, हमें हर समय कैसा पानी पीना चाहिए? शुद्ध पानी पीना चाहिए, क्लीन पानी पीना चाहिए. इम्प्योर वाटर कैन मेक अ सिल्क, जो अशुद्ध पानी होता है उसमें वो क्या करता है, हमें बीमार कर सकता है. वाटर फ्रॉम टैप्स कैन बी डर्टी, जो पानी टैप से आता है वो डर्टी भी हो सकता है, गंदा भी हो सकता है. दस वाटर यूज फॉर द ड्रिंकिंग एंड कुकिंग नीड्स टू बी प्योरिफाइड, जो हम पानी पीते हैं या खाना बनाते हैं जिनसे, वो क्या होना चाहिए, शुद्ध होना चाहिए. वी कैन डू इट इन द फॉलोइंग वेज, how the there are some ways, 5 ways by which we can purify our water. हम इन 5 चीजों से हम पानी को प्योरीफाई कर सकते हैं, शुद्ध कर सकते हैं. हियर फर्स्ट वन इज बॉइलिंग, बॉइलिंग मैंने उबालना. वाटर मस्ट बी बॉइल्ड फॉर एटलीस्ट 10 मिनट्स टू किल द माइक्रो ऑर्गेनिजम्स प्रेजेंट इन इट, हमें पानी को 10 मिनट तक बॉइल करना चाहिए, उबालना चाहिए, जब तक कि उसके अंदर की जर्म्स जो होते हैं मर ना जाए. ठीक है, 10 मिनट्स में, एटलीस्ट 10 मिनट के लिए. बॉइलिंग वाटर शुड बी स्टोर्ड इन क्लीन एंड द कवर्ड बॉटल्स, हमें जो बॉइल किया हुआ पानी है जब वो ठंडा हो जाता है उसको कहाँ सेव करना चाहिए, क्लीन और कवर्ड बॉटल के अंदर उसको स्टोर कर देना चाहिए. बॉइलिंग इज वन ऑफ द इजिएस्ट एंड द सेफेस्ट मेथड ऑफ द वाटर प्योरिफिकेशन, जो बॉइलिंग है, पानी को उबालना है, सबसे आसान और सबसे सुरक्षित तरीका है पानी को शुद्ध करने का. देन सेकेंड वन इज द सेडिमेंटेशन. हेयर इम्प्योर, इसमें क्या होता है देखिए, लेट वी विल सी हेयर. इम्प्योर वाटर इज टेकन इन अ कंटेनर्स एंड अलाउ टू रिमेन फॉर सम टाइम विदाउट डिस्टर्बेंस. देखिए, हम एक कंटेनर में पानी को लेते हैं, जो गंदा पानी होता है उसको लेते हैं और उसको थोड़ी देर के लिए वैसे ही छोड़ देते हैं जैसे कि उसको डाला था. उसको कुछ नहीं करना, हिलाना भी नहीं है, कुछ नहीं करना, डिस्टर्बेंस के बिना उनको रहने देना है. दस इम्प्योरिटीज सेटल डाउन एट द बॉटम ऑफ द कंटेनर, देखिए जो अशुद्धता होगी वो इसके नीचे बैठ जाएगी. ओके, हेयर सेडिमेंटेशन इज नॉट अ कंप्लीट प्योरिफिकेशन प्रोसेस एज द वॉटर कैन बी स्टिल बी इम्प्योर.
ये पूरी तरह से प्योर नहीं होता, शुद्ध नहीं होता, इसमें कहीं ना कहीं फिर भी क्या होती है, अशुद्धताएं पाई जाती हैं। देन नाउ थर्ड वन इज डिकेंटेशन। डिकेंटेशन इज ऑल्सो कोरिलेटेड विद द सेडिमेंटेशन। वंस द सेडिमेंटेशन प्रोसेस इज कंप्लीटेड, जब एक बार ये प्रोसेस कंप्लीट हो जाता है, ये देखिए सभी सारी इंप्योरिटीज जो है इसकी अशुद्धताएं नीचे बैठ गई हैं। देन वाटर इज प्योर पॉर्ड आउट वेरी जेंटली, इसको आराम से, जो ये वाटर है ऊपर का, इसको आराम से यहाँ से निकाल कर दूसरे में डाला जाता है, ठीक है, विदाउट डिस्टर्बिंग द सेडिमेंट्स एट द बॉटम। जो नीचे की अशुद्धताएं हैं इसको बिना छुए बिना छेड़े ही आराम से दूसरे में कन्वर्ट किया जाता है। दिस इज नाउन एज द डिकेंटेशन। दोनों में क्या फर्क है देखिए, देयर इज स्मॉल डिस्टेंस बिटवीन। देखिए हेयर हम इसी में एक ही में कंटेनर में रहने देते हैं उसको बिना डिस्टर्ब किए, आप दूसरे में जो है डिकेंटेशन में क्या है, इसी में से पानी लेकर उसमें से किया जाता है, ताकि इसकी जो बैठी हुई है नीचे बैठी रहती है। बट इट इज ऑल्सो नॉट प्योरिफाई, ये भी पूरी तरह से सुरक्षित नहीं होता, दिस इज ऑल्सो अनसेफ फॉर ड्रिंकिंग। देन नेक्स्ट वन इज द फोर्थ फिल्ट्रेशन। इन दिस फिल्टर करना किसी को, पानी को, इन दिस प्रोसेस वाटर इज पास थ्रू द अ फिल्टर पेपर। इसमें क्या किया जाता है, पानी को फिल्टर पेपर में से फिल्टर किया जाता है। दस द इम्प्योरिटीज आर लेफ्ट बिहाइंड ऑन द फिल्टर पेपर, ऑन द क्लीन वाटर इज कलेक्टेड बिलो। देखिए मान लीजिए कोई भी पेपर है, फिल्टर किया जाता है, उसमें से पानी जो उसकी इम्प्योरिटीज मीन्स अशुद्धताएं हैं वो पेपर के ऊपर रह जाएंगी, और जो शुद्ध पानी होगा पेपर के नीचे चला जाएगा। इन मॉडर्न किचन्स, जो आजकल की किचन्स हैं उसमें क्या लगे होते हैं, मोस्टली सभी के घर में क्या होते हैं, आरओ होते हैं और यूवी वाटर प्योरीफायर्स लगे होते हैं, आर कॉमनली यूज फॉर द फिल्टरिंग वाटर एंड मेकिंग इट सेफ फॉर द ड्रिंकिंग, और जिससे कि पानी को सेफ बनाया जाता है ड्रिंकिंग के लिए, ठीक है। देन लास्ट हेयर हेयर लास्ट वन इज द क्लोरीनेशन। क्लोरीनेशन हेयर सर्टेन केमिकल्स, दिस इज ऑल्सो ए केमिकल, सर्टेन केमिकल्स सच एज अ क्लोरीन विल वेन एडेड टू द वॉटर किल जर्म्स एंड द मेक द वॉटर प्योर। कुछ केमिकल होते हैं जैसे कि क्लोरीन, क्लोरीन होती है टैबलेट्स के रूप में भी आती हैं, या उनको हम क्या करते हैं वाटर में ऐड कर देते हैं, जिससे कि जर्म्स मर जाते हैं और वाटर क्या होता है प्योर हो जाता है, शुद्ध हो जाता है। दिस प्रोसेस इज ऑल्सो एज क्लोरिनेशन। इस प्रोसेस को क्या कहते हैं, क्लोरिनेशन कहते हैं। कॉमनली क्लोरिनेशन इज अ वे ऑफ द प्रोसेसिंग वाटर इन द स्विमिंग पूल्स। मोस्टली जो है स्विमिंग पूल्स में क्लोरिनेशन किया जाता है, ठीक है, यूज किया जाता है ताकि जो वाटर है वहां पे शुद्ध रह सके। एंड वाटर पार्क्स टू बी मेक इट फ्री फ्रॉम जर्म्स। और वाटर पार्क्स में भी जो वाटर होता है वहां, उसमें भी क्या होती है, क्लोरिनेशन किया होता है पानी को। ओके, यू विल रीड इट प्रॉपरली। ओके, बाय।